हेलो गाइस, वेलकम टू न्यू वीडियो। उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे। तो मेरी तरफ से आप सबको सलाम। सॉरी मेरी तरफ से नहीं, मेरे और सरपंच साहब की तरफ से आप सबको सलाम। तो गाइस, आप सोच रहे होंगे आज सरपंच साहब कैसे हैं मेरे साथ, तो ये मैं अपने मुंह से नहीं बताना चाहूँगा। सरपंच साहब, आप इतने दिन जो दूर थे मुझसे और आवाम पूछना चाहेगी क्या वजह हो, क्या मसला हो गया। तो चलिए शुरू करते हैं। के बाद ये क्या हम दुबई चले गए, पीछे से क्या खपखाना इन्होंने। क्या हो गया यार सरपंच साहब? यार रोड में इतने पत्थर है यार, इधर का इधर एक्सीडेंट का खतरा है यार, ऊपर से चिड़े देख सकते हो गाइस, ये बहुत ही बेहूदगी वाली बात है। इस टाइम गूल में बर्फ पड़ने वाली है और मैं क्या करूं, फिर जॉब छोड़ दूं? पीछे से मतलब नरेगा वाले काम कर रहे हैं यार। वो है कहाँ यार, वो हम खुद उधर चले गए, वो तो इधर है ही नहीं, ना काम है ना यार। ये क्या है इधर के हालात यार, पैराशूट पूरा तोड़ दिया। ये क्या यार, ये क्या खपखाना है इधर? क्या हुआ सरपंच साहब? ये तो मतलब ये तो गलत बात है ना यार। ये क्या यार, इधर कंडीशन देख यार। ये अभी लगाया था इसको यार। आपको डीआईजी साहब का फोन आ रहा है, मेरे को लगता है डीआईजी साहब का आता है। यार मैं नहीं, मैं खुदकुशी कर दूंगा यार, ये नहीं चलेगा यार। ये खुदकुशी नहीं करना सरपंच साहब, खुदकुशी कर दूंगा यार, ये नहीं चलेगा यार। नहीं सरपंच साहब, प्लीज सरपंच साहब। क्या बोल रहे सरपंच साहब? ठंड है, बड़ी ठंड है इधर, मर जाएगा बंदा। नहीं, ये रोड के लिए बुरी हालत है, ठंड तो है। ये पहाड़ देखो बीच में कैसे रोड को तो देखेंगे, कैसे देखेंगे, ठंड से ही तो यार मर जाएंगे ठंड से यार। लकड़ी कहाँ से लाई? आपने मालिक से। कहाँ, किस मालिक से? मालिक ये हमारा मालिक जमीन है अपने से। नहीं, मेरे पूछने के मेरे बगैर, मेरे परमिशन के बगैर कहाँ से नीचे से लाते हो? आप क्या करोगे हमारे मालिकी में है तो कैसे आपने लाई, किससे पूछ के लाई? मेरी बात सुनना। आप मान रहे हो किसी की अपनी जमीन है, हमने खुद नहीं, काटी जमीन खुद तो है। अपनी है, फिर लकड़ी तो ये तेरी जमीन से तो नहीं आनी कि तेरी जमीन में ये गवर्नमेंट के अंडर है ना, लकड़ी तो- गवर्नमेंट इसमें क्या गवर्नमेंट करेगी? ये खुद मालिकी है, अपनी जमीन है, अपनी जमीन से काट। वो हो सकता है। ये तो जंगलात है ना। ये तो जंगलात है, आगे मालिकी है ना। कहाँ से मालिक? मतलब हमारे साथ चाचा, इनकी कहने का मसला है मेरे से परमिशन क्यों नहीं ली? ये सरपंच है यहाँ के डिस्ट्रिक्ट रामबन। इसके क्या परमिशन लेनी थी? खुद माल की जमीन से क्या परमिशन लेंगे हम? जगह हम इससे परमिशन लेंगे, हम तो नहीं पाई सके। तो गाइस, थोड़ा मसला हो गया था यहाँ पे, थोड़े लकड़ी वगैरह काट रहे थे यहाँ पे, काटी हुई उनकी मालकियत ज़मीन है, तो वो खुद अपनी ज़मीन में से जो ले रहे हैं, क्योंकि सर्दी का टाइम चल रहा है। सरपंच साहब थोड़े हाइपर हो चुके थे, इन्होंने कहा कि मेरे से परमिशन क्यों नहीं ली गई है। सरपंच साहब, क्या मसला था यार? यार कम से कम इनको परमिशन लेनी चाहिए यार। ऐसी है जाते जंगल में से लकड़ी निकाल के लाते हैं। ये देखना इधर कितनी लकड़ी गाइस, फिलहाल यहाँ पेट्रोल वगैरह डलवा देते हैं, पेट्रोल फिल कर लेते हैं। थोड़ा पुराना मसला भी है इधर हमारा, हमने तेल डलवाया था, उसका थोड़ा नुकसान हो गया इधर थोड़ा काफ़ी। तो अभी ये पेट्रोल पंप पे पहुँचे हैं, गूल पेट्रोल पंप पे। इनसे हमारी बहुत परेशानी है। सरपंच साहब है ना, एक मिनट सरपंच साहब, एक मिनट पकड़ने से। सरपंच साहब, इधर के मैनेजर कहाँ पे हैं? आ जाओ, मैनेजर को पकड़ेंगे 2 मिनट। तो फिलहाल जी, हाँ, गौर से देख सकते हो जनाब, ये इधर के मैनेजर हैं। हमने 1 लीटर पेट्रोल डलवाया था यहाँ से पिछले महीने। 1 महीने नहीं बाइक चली हमारी। कौन है ये लोग, कहां से आते हैं ये? 1 महीने में कम से कम 1 लीटर पे तो बाइक चलनी चाहिए कम से कम। सरपंच साहब, ये मेरे साथ गलत हुआ है यार। मेरे बगैर, मेरे परमिशन के बगैर क्यों एक देते तेल यार? कम से कम पहले मेरे बाइक में डाला, फिर तो उनको बाकी को यार। ये तो सरपंच है ना, आखिर सरपंच है हमारे गूल डिस्ट्रिक्ट रामबन के सरपंच है। सरपंच ने 1 लीटर तेल डाला, उसमें बाइक महीने नहीं चली ना महीने, हम झूठ बोलेंगे यार। और उसमें महीने चला के देंगे आप लोग। 1 महीने चलनी चाहिए 1 लीटर में तेल, तब जाके हमारा देश कामयाब होगा। देश के वो नौजवानों देखते हो गाइस, इस टाइम सरपंच साहब के द्वारा इतनी शदीद जो मतलब गुस्सा दिखाया गया। इस टाइम मैनेजर साहब खुद तेल डाल रहे हैं चेकिंग पे इस टाइम के, पानी कितना जा रहा है और तेल कितना जा रहा है। तो देख सकते हो गाइस, ये बहुत अच्छी बात की है सरपंच साहब के द्वारा। सरपंच साहब तो सीधा जज, ये अंदर से बाहर निकलता ही नहीं था। अब ये खुद रहेगा, ये रात को भी इधर को भी पता लगे हमारे सरपंचों की पावर क्या है यार। क्या सरपंच साहब, स्टैंड ऊपर कर लो, इधर इस साइड होता है स्टैंड। नहीं वो तो हम
पे पहुंचे सरपंच साहब क्या करेंगे अब, ये बाइक का एवरेज भी नहीं आ रही है, ऊपर से पेट्रोल पंप पे भी हमारी थोड़ी हाथापाई गुस्सा हो गया था थोड़े, हम क्या करना है यार इसको ले जाएंगे अंदर, पहले भी इधर इसको सर्विस कराई थी, अब आज लेंगे और कराएंगे, इसको इंजन ही ऐसा बना देंगे ना, वैसे करेंगे करेंगे। आज आज तो रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं। इधर का मालिक कौन है भाई? आपने कैसा इंजन वाला लगाया था पहला? कौन सा? पहले वाला बताओ ना गाड़ी कौन सी कराई है? टीवीएस का ये मोटरसाइकिल जो बताओ, मैं देखता हूँ कौन सी गाड़ी है, बताओ। टीवीएस का बहुत सामने लगा है भाई, कौन सी? अपाची? वही लगाया जो प्रॉब्लम आ रही है, प्रॉब्लम क्या है? ऐसा बताओ क्या प्रॉब्लम आ रही है बताओ। नहीं, उसको 1 महीने भी नहीं चढ़ा, मतलब 1 महीना नहीं चढ़ा उस इंजन को, वो कैसे डुप्लीकेट भैया लगाया था? एक महीना कैसे नहीं चढ़ा देखो, यार? हमारी दिखाओ ना गाड़ी पे प्रॉब्लम क्या है, दिखाओ गाड़ी। हाँ, मैं बताता हूँ ना, 1 लीटर में 1 महीना गाड़ी नहीं चला। अबे 1 लीटर में 1 महीना चलती है यार गाड़ी। सरपंच साहब मजाक है यार ये। ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। हमने पहले नहीं डाला। हेलो जी, शांति से बात, शांति है, मजाक नहीं चल रहा है, मजाक नहीं चल रहा है भाई, शांति से बात। मजाक नहीं चल रहा है। 1 लीटर से 1 महीना कोई गाड़ी चलती है? क्यों नहीं चलती? क्यों नहीं चलती? क्यों नहीं हमने चलती? चलाई कोई गाड़ी है। नहीं चलती। हमने तो चलाई भाई है। मेरी बात सुन, क्यों नहीं चलती है? किसने कोई गाड़ी मना नहीं किया? चलती यार, हैं? कोई गाड़ी नहीं चलती। भाई, हमने चलाई है। अगर एवरेज का मसला है ना, वो हम चेक करके देंगे पूरी, ठीक है? हमारे पास एवरेज ना ओए मैं नहीं मानूंगा सरपंच भाई, इसको बड़ा हरामी हो बेटा। 1 महीना ये भी चाहे यार, मेरे को इंजन चाहे यार। ये क्या अब करता है? ये आया कहाँ से यार? नहीं, वो निकाल इसको permission- बाहर। ऐसा ऐसे भाई, जरा इंजन चाहे कि बाहर हवा में गाड़ी चलने चाहिए। परमिशन किसने लिया? भाई परमिशन यार, अबे कौन देगा मुझे परमिशन? इधर कौन देगा? आपने किसे परमिशन है? गाड़ी बाहर निकालो, इधर दुकान खोलने हमारी के लिए- गाड़ी लगाओ। दुकान नहीं, खोलने के लिए permission किससे लिया permission- आपने? हमारी परमिशन है, तुरंत बाहर निकलो। भाई पहले मेरी बात सुन, 1 मिनट चली बाहर जाएगी निकलो। मोटरसाइकिल। बाहर निकलो, क्यों मैं बोल रहा हूँ यार बाहर। ये क्या यार? अरे तू जहाँ मर्जी ये क्या रखा ये है? क्या खाना डाला है? ये क्या खाना इनको बाहर निकालो। वाह क्या सीन है। बदमाशी थोड़ी चलेगी यार। क्या हुआ अंकल? मसला हुआ 1 लीटर पेट्रोल में 1 महीना गाड़ी चलती थी बट साहब, और वो चलनी चाहिए ना। पेट्रोल से गाड़ी 1 महीना चल सकती है। यार आप दादागिरी से बात कर रहे हो, ये भी दादागिरी से बात ये कौन व्हाट सी इज बात है? द मैटर? क्या भाई, वजह? सर, बैटरी पता क्या है? बैटरी में बैठो। सर, आप यहाँ बैठो। He is सर, the सरपंच। इधर बैठो, हाँ, सर। डिस्ट्रिक्ट रामपुर हमने खुद बनाया ये सरपंच इधर का, डिस्ट्रिक्ट रामपुर का। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस। जगह जगह जाके एक सरपंच इतना माइंडफुल आदमी होता है और उसका झगड़ा होना चाहिए। यार झगड़ा होता है हमारे पास आ- नहीं मेरी बात सुन। एक ही मोटरसाइकिल है जिससे हम सरपंच तक घूमते हैं। हम हर जगह जाते 1 हैं। लीटर से 1 महीना चल सकता है? पहले ये नहीं चल सकता भाई। आए कहाँ से चलता है ये? ना भाई, चलता है। क्यों आए नहीं कहाँ चलता से है? ये? क्यों नहीं चलता है भाई? क्यों मार नहीं चलता है? लाठियां ओ ठेर डंडे ला डंडा ला सुनो, 1 मिनट छोड़ो, मुझे छोड़ो, 1 मिनट छोड़ो। पता क्या, हमें वही पुराना इंजन चाहिए। हमें वही चाहे, पुराना वाला यार लेके चलेगा। भाई मेरी बात सुन, आपने हाथ उठाया हमारे पास। शांति से, शांति से। देख मेरे पास। परमिशन ये गाड़ी शायद बाहर निकाला, इधर हमारी गाड़ी लगाओ अंदर यार। 1 मिनट सरपंच साहब, इधर आना, बात सुनना है, इधर। बुला इसको। ओ, इसको बुला, इसको। मैं करता हूँ बात, बोलो। देखो, पुराना इंजन चाहिए। इंजन हमने आपका चेंज नहीं किया, इंजन का सामान चेंज किया, जो अंदर उसके सामान डलता है वो ये चेंज इंजन हुआ। टीवीएस का था। तो टीवीएस का ही लगा है मेरे भाई। हमें बजाज का चाहिए ना, चाहिए नहीं अबे यार ये क्या कहाँ से नहीं, आते हैं ये लोग यार? देखो वो जो पहला इंजन था ना भाई, हाँ। 1 लीटर में 1 महीना चलता था। भाई मेरे कोई गाड़ी नहीं चलती। आप एक काम करो, आप निकलो, घर में जाओ। आप रात दिन ठीक है? सोते नहीं हो तो आप बोलते क्या- हैं, 1 हाँ, लीटर में महीना चलता 1 लीटर में कैसे चलेगी? मेरी बात ऐसे सुन भाई। हद करते हैं यार। रात दिन को चलाओगे, आपने आपने मोटरसाइकिल चलाया, है आपने ना? मोटरसाइकिल चलाया। देखो देखो, एक मिनट चलो, हल चलाओ। और मैटर नहीं था भाई ये। भाई भाई अबे साले तभी भाई, गाड़ी चलाते हुए कितना टाइम हो गया आपको? 2-3 साल। आपने कौन सी बाइक रखी है? बोल्ट रखा है। बोल्ट 350 है इसके पास, स्टैंडर्ड गाड़ी है। कौन सी है ये? बाची बोची नहीं है, स्टैंडर्ड गाड़ी है इसके पास। बताओ भाई 1 लीटर से कितनी चलती है? तो हमारा अपना स्टैंडर्ड अबे है। 1 मिनट, 1 लीटर से कितनी चलती है? 30 किलोमीटर। अबे तू अल्लाह महीना की गाड़ी- बात करता है यार। और भाई गाड़ी 30 दिन की बात कर रहा है। अबे जहाँ 1 लीटर से 30 किलोमीटर चलती है, तू 30 दिन की बात कर रहा है। यार ये क्या इंसान है मेरे पास? बुलेट में और उस गाड़ी में फर्क है नहीं। अरे भाई टीवीएस किया फिर क्या गया? जैसे 40 दिन होगी, 45 दिन 1 महीना चलती इसके थी, ऊपर मेरे भाई नहीं चलती है। अगर आप इंजन तैयार कर सकते हो। देखो, आप कंपनी के ऊपर कंप्लेंट करो, हमारे से बात मत कौन सी कंपनी?
जिस कंपनी की गाड़ी है। और हमें कोई लेना देना नहीं है यार कंपनी के साथ। नहीं यार हम दुकान को सीज कर देंगे हम नहीं, अबे तू होता है कौन है सीज करने वाला? ये नहीं चलेगा। नहीं नहीं कौन नहीं, होता है? नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। अबे मुंह धो जाके चल। नहीं परमिशन किससे लिए? अबे परमिशन मुझे है, मेरे पास लाइसेंस है दुकान का। क्या चाहिए तुझे? जरा स्कूटी को मैं दिखाऊं तुझे? नहीं अच्छा लास्ट एक ही बात। यार काम तो करते नहीं हम क्या यार क्या करेंगे यार? गाड़ी का काम ही नहीं है कुछ यार। नहीं मेरी बात सुन, चल ठीक है, तमीज है तहजीब है सब कुछ है हमारे हाँ पास। तमीज से हमें गाड़ी ठीक करके दो। और ये देते हैं, ये क्या करना है बताओ। स्कूटी किसकी? तेरी तेरी लगी है मसला है, स्कूटी। देखो इंजन सेट चल रहा है, इस भाई की गाड़ी स्कूटी ओके लगी चल है। रही है, इनको खाली चाहिए माइलेज का। मेरी लगी है माइलेज का मसला यार, हम कंपनी में कंप्लेंट करें। अरे आती पीछे से अपाची 40-45 की आगे निकालेगी, इसके ऊपर नहीं निकाल सकती, हम कैसे निकाल करें? भाई मेरी बात सुन, ठीक है, एक महीने बराबर चलाइए, ठीक है। ओ यार ये गवाह है। तेरे पापा ने टैंकी फुल करके रखी होगी फिर। नहीं इसको पता ही नहीं है। ये बंदा गवाह है, ये बंदा गवाह ये बंदा को इसको बड़ा पता। यार मैं नहीं चढ़ूंगा बाइक पे, तो इंजन लगाएगा मैं चढ़ूंगा। मैं बस जात के इंजन चाहिए। मेरी एक बात जब आपने 1 महीना गाड़ी चलाई थी उसमें टैंक में तेल देखा था? नहीं वाह क्या सीन है। मेरी बात टैंक में तेल देखा था? मेरी एक ही बात सुन, बस मैं चले जाऊंगा, मैं चलो, चले चलो, एक मिनट, इधर मैं चले जाऊंगा। शांति से। बेशक आपकी दुकान है इधर, मतलब मशहूर है, आप काम भी बढ़िया करते हैं, तभी हम इधर हर बार आते हैं। बिल्कुल। ये गाड़ी किसकी? आपकी है भाई? ये भाई संगलदान से आपकी गाड़ी है, गाड़ी ये है। संगलदान से, ये संगलदान से भाई, गाड़ी है। संगलदान में गाड़ी संगलदान में क्यों निकाल क्यों निकाल ली गाड़ी? भाई इसको निकाल, पहले हमारी ठीक होगी। तुम बोलो इसको बताओ हम यार। इंसान हैं। गाड़ी लगाई आप अभी ऐसे तुम्हारी गाड़ी नहीं भाई अपनी गाड़ी नहीं चलेगी, ये दादागिरी नहीं चलेगी। काम होता है जैसे होता मैं है मोटरसाइकिल छोड़ दूंगा, मैं छोड़ के थोड़ा रखने पड़ेंगे आज के बाद। नहीं ऐसा थोड़ा चलेगा जैसे तुम कर रहे हो, ऐसा चलेगा क्या? अगर नहीं तुम सही दिन पर तो क्या करनी है ऐसी मोटरसाइकिल? यार दफा करो, डाल यार तेल सरपंच। तेरी मर्जी ना क्या मतलब? तेरी गाड़ी है तू कुछ भी कर। तो लोगों को पता लगा ना गाड़ी नहीं ठीक हो रही है। ऐसा थोड़ा होता है यार, ऐसा नहीं होता है, ऐसा थोड़ा होता है। बस कर दफा कर इसको, आग लगवा ऐसी गाड़ी को। खत्म। आग लगा जो मैं कट करता है। भाई मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना